हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सबको मेरा नमस्कार। मैं दिनेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं ऑनलाइन स्टडी इन हिंदी चैनल पर। तो दोस्तों, आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं एलडीसी भर्ती परीक्षा 2018 के बारे में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो दोस्तों न्यू अपडेट है उसके अंदर बताने वाला हूं कि एलडीसी की जो एग्ज़ाम रिजल्ट डेट है, एक्सपेक्टेड डेट है, एकदम जो हो सकती है वो बताने वाला हूं। और जो आपकी टाइपिंग टेस्ट डेट रहने वाली है वो भी बताने वाला हूं। आपको मैं साफ बता दूं, जो ये मैं डेट बता रहा हूँ वो एक्सपेक्टेड डेट है, संभावित डेट है। अभी तक इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं अपने चैनल में बता दूंगा। लेकिन एक बार जो ये डेट है एक बार आप कंफर्म कर लीजिए, यह डेट कहीं हद तक सही हो सकती है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंटिन्यू देखते रहें। दोस्तों, आपने गूगल पर भी सर्च किया होगा तो कहीं पर आपको रिजल्ट डेट बता रहे हैं, जैसे कि एक्सपेक्टेड डेट दिसंबर की बता रहे हैं। ऐसे बहुत सारे आपको कहीं पर अलग अलग अपडेटें मिल रही है। तो जो इसकी सटीक अपडेट है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पास ही बने इस बेल आइकन बटन पर भी प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको डेली पल पल की अपडेट मिलती रहती है। जैसे मेरे इस वीडियो पर सारे एग्ज़ाम की पल पल की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए। जैसे ही इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन आती है सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो इसकी एक्सपेक्टेड एग्ज़ाम डेट रहने वाली है। तो दोस्तों, वो आपके नए वर्ष से 1-2 दिन पहले यानी नए वर्ष के दिन आपको इसकी सौगात मिल सकती है। यानी कि आपको 28, 29, 30 और 31 दिसंबर के अंदर इसकी गुड न्यूज़ मिल सकती है। इसकी रिजल्ट जारी किया जा सकता है। जहाँ तक ये अनुमान लगाया जा रहा है 31 दिसंबर को आपका रिजल्ट जारी हो सकता है। ये दोस्तों, मैं आपको एक्सपेक्टेड डेट बता रहा हूँ, 31 दिसंबर को जारी हो सकता है। जैसे इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले मैं बता दूंगा। और दोस्तों, अगर इसकी बात करें इसकी जो टाइपिंग टेस्ट रहने वाला है, तो टाइपिंग टेस्ट दोस्तों आपके 1 मंथ के बाद होने वाला है। यानी कि बात करें तो जनवरी के लास्ट वीक या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक में जारी हो सकता है। जनवरी लास्ट वीक और फरवरी के फर्स्ट वीक में इसका जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए एडमिट कार्ड जारी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की अपडेट। आपके मन में कुछ भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दीजिए। डेली आपको लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। बदलते मौसम में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। बाय।